1 2 3। मम्मा, मैं कोई ढोलक हूँ क्या जो आप मुझे बजा रही हो? अरे तुम सुनो बेवकूफ, ये तुम्हारे लिए अंडे बना रही हूँ ताकि तुम्हारी बॉडी बने। अच्छा जी, चलो अब कुछ तूफानी करता हूँ। ओए, नाम मेरा बिट्टू। जल्दी से इस चॉकलेट को यहाँ डाल देता हूँ। ये क्या है? ये लो बिट्टू। भागो। हाँ, ये आवाज कैसी? ये चॉकलेट तो मस्त है। क्या ये बिट्टू तुमने किया? ही अब बिट्टू की पिटाई होगी, मजा आएगा। लेकिन 1 सेकंड, बिट्टू तो छोटा है, वो नहीं करेगा तो फिर? तो वो तुम हो। रुको। ये लो बॉल। KO।